हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू सस्ती दुकान ऑनलाइन। फ्रेंड्स, आज मुझे ऑर्डर रिसीव हो गए हैं दो, तो सोचा है इसकी वीडियो बना लें। एक तो ये ऑर्डर है मोबाइल की चार्जिंग केबल का। ये केबल आपके सामने है, ये केबल आपके सामने है। फास्टर की ये केबल है और इसकी जो डिटेल्स है, कैरियर मैनिफेस्ट मेरे पास एक ऑर्डर पहले से पड़ा हुआ था, तो मैंने इनका इकट्ठा प्रिंट कर लिया। कैरियर मैनिफेस्ट, ये पम्फलेट है शॉप का। ये इनवाइसेस हैं, ठीक है। ये दो शिपिंग लेबल्स हैं और ये दो फ्लायर्स हैं, ठीक है। अब फर्स्टली पहले नंबर पे चीज़ ये है कि ये हमारे पास जो ऑर्डर है ना, ये माइक्रो यूएसबी केबल का। ये आप देखें कितनी अच्छी फाइन क्वालिटी की ये केबल है, माइक्रो यूएसबी है। और ये केबल की क्वालिटी आप देखें, इंपोर्टेड केबल है। ये मैंने ओपन खुद किया था ताकि एक तो इसको वेरीफाई कर लिया जाए कस्टमर को भेजने से पहले। तो ये यूज़ नहीं हुई, ब्रांड न्यू है। अब यहाँ पर हम अपनी शॉप का एक स्टिकर लगा देंगे ताकि कस्टमर को ये आइडिया हो कि ये यूज़ नहीं हुई या किसी किस्म का, ठीक है। ये मैंने स्टिकर खुद ही बनाए थे अपनी शॉप पे, इसीलिए बनाए थे कि टेस्ट करने के बाद पैक किया जाए तो कस्टमर को आइडिया हो जाए कि ये उन्होंने खुद टेस्ट किया। अच्छा फ्रेंड्स, एक तो हमारी प्रोडक्ट हो गई ये वाली। सेकंड आपको मैं दिखाता हूँ। सेकंड ऑर्डर है हमारा, ये कन्वर्टर कार्ड है। कार्ड चेक करें, ये कार्ड कहलाता है NGFF टू साटा और M साटा टू साटा। यानी कि जिनके पास वो ड्राइव्स होती है ना, SSD ड्राइव्स होती हैं, ये वो अगर कंप्यूटर में ऑप्शन नहीं होती, साटा की ऑप्शन होती है, तो ये उसके साथ लगता है। तो वो आपका जो आपकी ड्राइव होती है ना, NGFF ड्राइव होती है, जो वो एज अ साटा बन जाती है और ये लैपटॉप में लग जाती है। आप उसे डेस्कटॉप में भी लगा सकते हैं। इसके साथ ये ब्रांड न्यू कार्ड है, इसके ये पेज स्क्रूज है और ये इसका स्क्रू ड्राइवर है। कंप्लीट किट है ये। तो पहले हम केबल को पैक कर लेते हैं, उसके लिए इसका एक्सेसरीज इकट्ठी कर लेते हैं क्योंकि मिक्सअप ना हो, इसी वजह से मैं इनको सेपरेट कर रहा हूँ। तो ये जो केबल वाला ऑर्डर है, ये बड़ा ही सिंपल सा ऑर्डर है। इसको बड़े बबल रैप में इसको पैक कर लेते हैं। इसके लिए कोई इतनी ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कोई ऐसी ब्रेकेबल चीज़ नहीं है। अच्छा, इसको एक बार वेरीफाई कर लेते हैं कि ये वही है। तो ये मैं यूज़र के नेम से करता हूँ, ये बिल्कुल वही है। शिपिंग लेबल हम उस पर डाल लेते हैं। फ्लायर, शिपिंग लेबल थोड़ा सा हमें काटना पड़ेगा क्योंकि वो जिस जगह पे इसकी गम होती है ना, दोस्तों जब ज़्यादा ऑर्डर हो, 2 या 3, तो फिर ये एहतियात ज़रूरी होती है क्योंकि उसमें इशू बन सकता है। ये इसकी इनवाइस आ गई फ्रेंड्स। ये हमारा ऑर्डर आ गया। उसके बाद इसको इजीली ये हमने इसको सील कर दिया। ये फ्रेंड्स हमारा एक ऑर्डर है। अब हम करेंगे सेकंड ऑर्डर को पैक। ये ऑर्डर थोड़ा सा हमें ज़्यादा बेहतर पैक करने की ज़रूरत होगी। हम कोशिश करेंगे एक छोटा सा बॉक्स सा बना लें ताकि बॉक्स के अंदर ये
महसूस ऐसी वजह से बॉक्स है। ताकि ये उसमें बड़ा सेफ तरीके से चला जाए, क्योंकि इसके ऊपर अगर वेट आएगा तो इसको हमने थोड़ा सा कर दिया है ताकि ये वेट को बर्दाश्त कर सके। इसके अंदर हमने थर्मोबॉल, तो कोशिश यही करते हैं कि इसको ना थोड़ा सा मज़ीद बेहतर कर लेते हैं। ये शिपिंग लेवल है और ये इनवॉइस है। ये हमारी शॉप का पम्फलेट है। ये इसका शिपिंग लेवल है।